अपनी समस्या हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। उसके लिए भी व्हाट्सएप के लोगों के साथ लगातार टीवी स्क्रीन पर, मोबाइल की स्क्रीन पर नंबर आपके दिया जा रहा है 9999248154। इस पर आप अपनी समस्या जो है हमें लिखकर भेज सकते हैं। नाम, उम्र और शहर का नाम लिखना ना भूलें। इसके अलावा जो महिलाएं हैं गुरुजी से नाड़ी परीक्षण करवाकर उपचार करवाना चाहती हैं, उनके लिए विशेष नियम है कि जब वो यहाँ आएंगी तो सूट सलवार पहन कर आएंगी। सलवार नाड़े वाली होनी चाहिए, इलास्टिक ना हो, इस नियम का विशेष ध्यान रखना है। अब हम गुरुजी से जानेंगे बलगमी खांसी के बारे में। बलगमी खांसी की जो समस्या होती है ये किसी को भी हो जाती है, बच्चे, बूढ़े, जवान सबको परेशान करती है। तो आखिरकार इस समस्या से हम कौन से घरेलू नुस्खों के माध्यम से छुटकारा पा सकते हैं? रसोई घर में ऐसी कौन सी चीज मौजूद है जो इस समस्या से हमें निजात दिला सकती है? ये गुरुजी से जानने का प्रयास करते हैं। गुरुजी, हम बात करेंगे आज बलगमी खांसी के बारे में। वैसे तो ये किसी भी मौसम में हो जाती है, लेकिन जैसे ही मौसम करवट बदलता है बहुत सारे लोगों को अपना शिकार बना लेता है। कारण और समस्या का समाधान दें। देखिए, बलगमी खांसी जैसे आपने कोई चिकनाहट ली जी। ऊपर से ठंडा पानी पी लिया तो आपके गले में, सांस की नाली में, फेफड़ों में और चिकनाहट जम जाती है और बलगमी खांसी स्टार्ट हो। जी। एक तो सबसे पहले जिसको खांसी होती है, खांसी के आम आदमी को भी, यदि 15 से 18 डिग्री गर्म पानी वो 12 महीने पी रहा तो कभी खांसी होगी ही नहीं। परंतु जब पानी आप 4 से 5 डिग्री पिएंगे तो खांसी करेगा। अब ऐसे तो हमारे पास इसकी सैकड़ों दवाइयां, परंतु टीवी के माध्यम से जो मैं आपको बताने जा रहा हूं ये इतनी कारगर है कि दिन में 3 बार यदि आप 3-3 घंटे के फासले लेते हैं तो आपकी बलगमी खांसी ऐसे समाप्त होती है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तीली जलाती है। आप सौंठ ले लें आधा चम्मच, 2 छुहारे ले लें गुठली निकाल के, एक छोटी इलायची के बीज ले लें और इसके अंदर काली मिर्च के 5 दाने, अदरक का रस इसमें 4 चम्मच मिलाएं। सब चीज़ों को कूट के पीस के पाउडर बना लें। अब इसमें 6 चम्मच शहद मिला के इसको चाटने में कम से कम आप आधे घंटे का समय लगाएं। अब आपकी गले की खांसी, बलगम वाली खांसी, गले का जुमाव ऐसे समाप्त होगा जैसे जलती अग्नि में, तेज अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत हो जाती, ऐसा शांत हो जाएगी। और जितना भी बलगम था सारे का सारा लैट्रिन के द्वारा निकलेगा, मुंह से निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। परंतु इसमें एक बात का ध्यान रखना कि अब खाने में इसमें सिर्फ चने की रोटी चलेगी, दूसरा अनाज कोई नहीं चलेगा 15 दिन तक। काले चने धो के सुखा के इसके अंदर 50 ग्राम अजवाइन भून के, 100 ग्राम तिल भून के मिलाने हैं और इस आटे को ऐसे पिसाना है जैसे नदी के किनारे का रेता होता है, हाथ में लेने से सरकता रहे। और जिस टाइम आपको भूख लगे उस टाइम आटा सख्त गूंद के खुले पानी के अंदर रख दें और इस आटे को गूंदते समय लाल रंग का प्याज या सफेद रंग का प्याज कद्दूकस करके डाल दें। अब इस आटे की रोटी बननी आपकी जैसे बाजरे की रोटी बनती है। जब रोटी आपकी अच्छी तरह सिक जाए तो थाली में डाल के गाय का या बकरी का दूध है, सोने पे सुहागा, नहीं है तो सोयाबीन का दूध बना के उसके अंदर डाल दें। अब इसमें आपने न कोई मीठा डालना है
ना कोई नमक डालना है। इस रोटी को अच्छी तरह मसल करके खाएंगे तो प्याज और चने का ये आटा रोटी जो आप खाएंगे, ये सांस की नाड़ी को, फेफड़े को, लीवर को, पैंक्री को, पित्ते को ऐसे साफ करेंगे जैसे मैले कुचैले कपड़े को गर्म पानी में सोडा डाल के उसको बिल्कुल साफ कर देते हैं, ऐसे साफ करता है। परंतु इसमें खाना खाते समय 2 गिलास गर्म पानी 15 से 18 डिग्री हो, उसमें लहसुन, प्याज, अदरक का रस मिला के पीना अति आवश्यक है। उसका तरीका है कि आपने 2-4 ग्राही खाना खाया, फिर 2 घुट पानी पिया, फिर 2-4 ग्राही खाना खाया, 2 घुट पानी पिया। पानी पीने में, खाना खाने में यदि आप 1 घंटा लगा देते हैं और उसके बाद दांतों कूड़ा करके 5 मिनट के लिए वज्रासन बैठते हैं, फिर 20-25 मिनट के लिए आप थोड़ी सी सैर कर लेते हैं, आधे घंटे के लिए सब आसन लेटते हैं, 5 मिनट के लिए बाईं साइड करवट लेते हैं, 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लेते हैं, फिर सब आसन लेट करके बाईं साइड को करवट लेके उठते हैं, तो आपके शरीर के अंदर इतनी चुस्ती आएगी जैसे आप 8 घंटे की निद्रा पूरी करके उठे। अब आपको 2.5-3 घंटे तक खांसी बिल्कुल नहीं आएगी, और जो बलगम कट गया वो लैट्रिन के द्वारा निकलेगा। इसमें 2 या 3 बार पेट साफ हो सकता है, उससे डरना नहीं है। और 1 हफ्ते में चाहे आपकी कितनी पुरानी से पुरानी खांसी समाप्त हो जाए। जी।